हाय फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद होगा कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। इधर देखिए, आज गांव में बहुत तेज बारिश हुआ है। इधर देखिए, 3 दिन से लगातार बारिश हो रहा है। इधर देखिए, पूरा पानी पानी लग गया हर जगह, पूरा खेत में। इधर देखिए, इधर देखिए, पूरा पानी पानी लग गया खेत। 3 दिन से बारिश हो रहा है, पूरा लगातार बारिश बंद ही नहीं हो रहा है। 3 दिन के बाद आज थोड़ा सी बारिश बंद हुआ है। इधर देखिए, धान धान का खेत लग गया है। खेत में धान आज रोपा गया है, पानी ज़्यादा बारिश होने की वजह से।